किस तरह से हमें रोकने का काम किया जा रहा है यहाँ पे। ये देख रहे हो भाई लोग, आप लोग किस तरह से, किस प्रकार से हमें रोकने का काम किया जा रहा है यहाँ पे। हमें आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा है और हमारी बात सुनने का दिलासा दे के कोई नहीं आए। सिर्फ आयुष के प्रेसिडेंट आए और आयुष मिनिस्ट्री के आयुष मिनिस्टर आने वाले थे और उन्होंने हमें आश्वासन दिया कि हम 10 मिनट 15 मिनट 20 मिनट में आ रहे हैं। 10 15 20 मिनट 1 घंटा हमने इंतज़ार किया, अभी तक कोई नहीं आया। लेकिन हम यहाँ से हटने वाले नहीं हैं। हमसे कहा जा रहा है कि ओजी से बात हो रही है, अभी थोड़ी देर तक आप लोगों से रुकिए, लेकिन हमें हटाने की भी काम किया जा रहा है यहाँ से।